हेलो गाइज, मैं अभिषेक शर्मा। आज हम आप लोग को बताएंगे इम्पोर्टेंट फैक्ट अबाउट प्रशांत महासागर। तो प्रशांत महासागर का निर्माण कैसे हुआ, अगर आपको नहीं पता है तो आज जान लीजिए। प्रशांत महासागर का निर्माण इजिप्टा नामक उल्कापिंड के गिरने से ही हुआ है। प्रशांत महासागर का जो है गहराई वह 10,911 मीटर है। प्रशांत महासागर एशिया और अमेरिका को अलग करता है। प्रशांत महासागर में कुल 25,000 द्वीप हैं, 24 खाड़ी हैं। प्रशांत महासागर का सबसे गहरा भाग मरियाना गर्त है, जिसकी गहराई 11,022 मीटर है। फ्रेंड्स, आपको हम बताते हैं जो प्रशांत महासागर है वह पृथ्वी पे कुल 1/3 भाग में स्थित है। जो है इजिप्टा नामक उल्कापिंड गिरा था, जिससे कि डायनासोर का अंत हुआ था और प्रशांत महासागर का निर्माण हुआ था उसी टाइम। तो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक सब्सक्राइब करें और वीडियो को आगे भी शेयर करिए।